हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल नेचर लवर्स में। फ्रेंड्स, देखिए प्रकृति अपना स्वरूप मौसम के अकॉर्डिंग कैसे बदलती है। फ्रेंड्स, ये वीडियो वही कलियासोत डैम का है जो कल लाइव में दिखाया था। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये 2 अक्टूबर का है, 2 अक्टूबर 2024। तो फ्रेंड्स देखिए, उस समय सेम लोकेशन का ये व्यू था। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना सुंदर वीडियो, देखिए कितना सुंदर, कितना चेंज आ जाता है मौसम से व्यू पर। प्रकृति का उस समय अपना अलग रूप था। देखिए फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आने पर प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फ्रेंड्स जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। फ्रेंड्स, न्यू ईयर का गिफ्ट मुझे यही चाहिए है कि आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन जिन तक ये वीडियो जा रहा है प्लीज फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, ऐसे ही मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहूंगी। थैंक यू फ्रेंड्स।